खामोश निगाहों से डूबते सूरज को निहारना तेरा, चुपचाप जलते बदन को लेकर चलते रहना, कभी खड़ा हो जाना। चिंता न थी न कोई परवाह था, सूरज डूब चुका था अंधेरे आने का। फिर भी खामोश थे तुम एक हल्के चादर में। देखा था मैंने उस शाम बड़े करीब से, ख्वाब जैसे मूरत बन खड़े थे। जिंदगी का एहसास था, नदी का किनारा था, दूर तक रेत ही रेत थी। बुखार से तपता बदन आपका, झुकी निगाहों में समंदर फैला था। दिन का साथ भी न था, किरणें फैली हुई थी लाल लाल, डूबते सूरज की किरणें। उन खामोशियों में फैला था आशाओं का समंदर, कल का समंदर जिसे देखा नहीं था, जिसे आंखें पहचान नहीं पाती थीं। सिर्फ ख्वाबों की एक धुंधली चादर ओढ़े अरमानों की दुल्हन सजी थी। किसे पता था जिंदगी इतनी करीब थी। धीरे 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 पंछी आकाश में उड़ते जाते थे अपने घोंसलों की तरफ, और मैं चुपचाप खड़ा था। छू गया बदन आपका, कितना गर्म था। आपको तो बुखार है, जिंदगी कितनी करीब थी। कभी कष्ट भी कई मायने देते हैं, कभी जिंदगी भी कितने एहसास दिला जाते हैं जो अपने नहीं हैं, न थे न होंगे। फिर भी एहसास अपनेपन का, करीबीपन का याद, मन को भुला देने के लिए, मन में समा जाने के लिए। शायद धुंधली पड़ती हुई किरणें फिर से जग उठी थीं। अंधेरे की चादर ओढ़े हल्के हल्के क्षितिज से आती हुई ये लाल किरणें समाहित हो रही थी धूलों की छायों में। सोता हुआ ये नदी का किनारा अब नदियों के लहरों में समा रहा था। हवा भी शांत हो चली थी और लहरों की गूंज ने आपकी चादर को थपथपाया था, कुछ कहा था आपसे। शायद आप समझ पाए या नहीं, लेकिन बेजुबां इन पंछियों को खबर लग गई थी। न जाने क्यों आसमान से देखने लगे थे ये बेजुबां, क्योंकि आप अकेले थे, चुपचाप थे, खामोश थे। अब तो अंधेरे में परछाइयां भी छोड़ चली थी दामन। किसी के कहने का कुछ नहीं, पगडंडियां भी सोने के लिए चल पड़ी थी। गांव देहात की पगडंडियां शाम होते ही आवाज़हीन हो जाती हैं, पथिकहीन हो जाती हैं। हम भी खड़े थे आपके पास, सिर्फ आपके पास। इन ख्वाबों को जैसे मूर्त रूप में देखा। आसमां से किसी ने फिर से आवाज़ दी। पंछियों की घर लौटती आवाज़ ने हमें चिताया। अंधेरे आ रहे हैं, चले जाओ। कहाँ, कौन सा नीड़ है मेरा, ये तलाश कल भी थी, आज भी है, कल भी रहेगी। उम्र गुजर गई नीड़ की तलाश में। जो था मेरा वो मिला नहीं, जो मिला वो मेरा है नहीं।
जिंदगी इसी उधेड़-बुन में न कभी हंस सकी न कभी रो सकी, बस अपना इम्तिहान देती रही।